दोस्तों, ये आदमी ईंट में सोने के सिक्के छुपा देता है। तभी ये गाड़ी वाला आके पूछता है, भाई साहब शहर को यही रास्ता जाता है? तो ये आदमी बोलता है, हाँ भाई साहब, आगे जाकर मुड़ जाना। इतने में इस आदमी का दोस्त आकर बोलता है, अरे मालिक आ रहा है, सोने के सिक्के छुपा दिए। तो ये आदमी बोलता है, मैंने वो सिक्के इन ईंटों में छुपा दिए। फिर इस आदमी को पूछता है, यार 3 सिक्के थे, किन किन ईंटों में छुपाया है? फिर ये आदमी बोला, यार एक सिक्का तो ये इस ईंट में है। इतने में मालिक आ जाता है और इन दोनों को डांटता और गाड़ी वालों को भी भगा देता है। फिर कार वाले बोलते हैं, यार उनके पास 3 सोने के सिक्के हैं और हमें कैसे भी वो सिक्के लाने होंगे। फिर ये इस मजदूर के पास आते और इनसे वो सिक्के खरीद लेते हैं। लेकिन फिर जो इनके साथ हुआ देखकर आपके भी होश उड़ जाएगा। लेकिन इसे देखने से पहले वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में लव यू माँ जरूर लिखे। तो दोस्तों, ये मजदूर इन कार वालों को बेवकूफ बना देते हैं। ये कोई सोने के सिक्के नहीं बल्कि चॉकलेट होती है।